ये देखिए दोस्तों, अब जो है इसमें हम चेक करते हैं। इसमें भी देखिए दोस्तों, FM mode। इसमें भी इस चैनल पे आ रहा है। अब हम दूसरे चैनल पे लगाते हैं। इस पर लगा कर देखेंगे। इसमें जो है इसको शॉर्ट नहीं होने देंगे, क्योंकि नहीं तो वरना आईसी ख़राब हो जाएगी। और इसको लगाते हैं। और इसको भी लगाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसको मैंने लगा दिया। और अब देखिए इसमें साउंड हम खोल रहे हैं। यहाँ पे ऑडियो हमने पूरा खोल दिया है, बट नहीं आ रहा है। अब हम यहाँ पे चेक करेंगे। इसको हम थोड़ा सा आवाज़ बढ़ाएंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आउटपुट आ रहा है। और यहाँ पे देखेंगे, थोड़ी सी आवाज़ कम करते हैं, बहुत ज़्यादा है। और इसको हम देखेंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से इसमें आने लगा है। और ये पॉइंट आप लोग को दिखाने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा जूम करते हैं जो आप लोग को दिखे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक रेजिस्टेंस रहता है यहाँ पे, और रेजिस्टेंस यहाँ पे नहीं लगा हुआ है। इसकी वजह से ये दिक्कत आ रहा है। इसको हम आप लोग को लगा कर दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसको आसानी से इस तरीके से हमें ये देखिए दोस्तों, ये अब लग गया है। और अभी आप लोग इसमें साउंड सुनिएगा। अब इसमें अभी भी प्रॉपर शॉर्टिंग नहीं हुआ है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये पॉइंट शॉर्ट हो गया। इसकी वजह से ज़्यादा दिक्कत हो, ये वाला, क्योंकि जब हम सोल्डिंग यहाँ लगा रहे थे तो ये वाला पॉइंट शॉर्ट हो गया था। और अब हम इसमें चला कर दिखाते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों, ये अब ओके हो गया। इसमें एक चैनल की प्रॉब्लम थी, लेफ़्ट का प्रॉब्लम था, और राइट इसका सही था, इस कार्ड का। और दोस्तों, इस तरीके से आप लोग आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। और अच्छी तरीके से मैंने आप लोग को बताया है। और ये प्रॉब्लम जो यहाँ से होता है, ये यहाँ पे ये रेजिस्टेंस है और एक ये रेजिस्टेंस यहाँ पे लगता है। इन दोनों से जो है प्रॉब्लम होता है साउंड का। और कभी कभी यहाँ से भी होता है, आईसी के पिन जो है ड्राई होती है। जो ये आईसी है, इस आईसी का पिन की ड्राई होती है, यहाँ से भी होता है। और साउंड प्रॉब्लम आसानी से आप लोग सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद दोस्तों।